बेआईन कप सिरप चालाण ठाब बलांगीर टाउन थाना पुलिस एक बड़ धरणर बेआईन कप सिरप चालाण मामला रे पर्दाफाश करिछि। पुलिस पेट्रोलिंग समय रे मिलिथिबा गुप्त सूचना आधार रे बिजाखमान अंचल निकटरे एक टाटा नेक्सन कार को अटकाई तलाशी करिथिला एवं गाड़ी 880 बोतल एक कप सिरप जबत करा जायथिला। घटनास्थल रे एसडीएम को निर्देश क्रमे जड़े कार्यनिर्वाही माजिस्ट्रेट को उपस्थित रे तलाशी करी प्राय 1,97,000 टंका मूल्यर 880 बोतल कप सिरप 5टी मोबाइल फोन एवं प्राय 5 लाख टंकार एक टाटा नेक्सन कार जबत करने सहित पुलिस 5 जन को गिरफ्त करिछि। टाउन थाना पुलिस गोटे सफलता मिली आमर टाउन आईआईसी और तांकर टीम गोटे इनफर्मेशन पाइथिले जे गोटे टाटा नेक्सन गाड़ी कटक आड़ू कप सिरप आसुली से दुईटा टीम करिकी टाउन में दौड़ गोड़ाई एवं गोटे गाड़ी की से चकमा देकी से पड़ेला से जो आमर बाईपास अच्छी राजीव नगर बाईपास पटे जो पार्क अच्छी से पार्क बाईपास पटे से गोटे गाड़ी चकमा दे पड़ेला किंतु से आउ गोटे गाड़ी जेहेतु तार अपोजिट साइड रे थिला से गाड़ी ताकू अटकेला एवं अटकेला परे तादरू आम 5 जन मुदाला जो मैंने जाऊे से टाटा नेक्सन गाड़ी में 5 जन मुदाला 880 बोतल कप सिरप तांकर 2टा मोबाइल आउ गोटे टाटा नेक्सन गाड़ी आम जबत करूँ से 5 जन को आम अरेस्ट करूँ एनडीपीएस सेक्शन अरेस्ट करूँ आज कोर्ट चालान करा। बलांगीर फिरोज कुमार साहू रिपोर्ट रिपोर्टर्स टुडे।